हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल एस एम विब्रोस लॉक्स एंड ट्रिक्स में। जी हाँ दोस्तों, आपको खांसी ने परेशान करके रखा है। क्या आपको खांसी जाती नहीं है? तो आप सही वीडियो देख रहे हैं। जी हाँ, आज हम आपके लिए पुरानी से पुरानी खांसी को गायब करने का एक अचूक नुस्खा लाए हैं, जिससे आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। पहले हम थोड़ी सी हल्दी लेंगे, हाफ टी स्पून जितनी, और 3 लहसुन की कलियां, और 1 गिलास दूध। तो पहले हम दूध को गर्म करने रख देंगे एक बर्तन में। तो चलिए इसमें दूध डाल लेते हैं। दूध में बहुत सारा कैल्शियम होता है, ये हमें बहुत ताकत देता है। और अब हम इसके अंदर 2 या 3 लहसुन की कलियां डालेंगे। अगर बड़ी हो तो 2, छोटी हो तो 3 लहसुन की कलियां डाल के अच्छे से पकाएंगे इसको। तो लहसुन हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और हमें अंदरूनी ताकत देता है। हम इसको थोड़ा सा हिलाते रहेंगे ताकि इसमें लहसुन अच्छे से पक जाए और उसका अर्क दूध में मिल जाए। जल्दी उबाल ना लें, थोड़ा उसको हिला हिला कर पकाएं और एक उबाल आते ही उसको निकाल लें। तो दोस्तों, अब हम इसको एक गिलास में डाल लेंगे। इसके अंदर एक हाफ टी स्पून से भी कम हल्दी पाउडर को इसमें डाल लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। हल्दी एक एंटीबायोटिक का काम करती है। इससे खांसी, जो भी इन्फेक्शन हमें हुआ है, वो दूर करने में हमें मदद करती है। तो ये नुस्खा तैयार है दोस्तों। इसको आप गर्मा गर्म पिएं। दिन में 2 बार भी पी सकते हैं, 1 बार भी पी सकते हैं। अगर आपको बहुत पुरानी खांसी है तो दिन में 2 बार पीजिए। चाय के बदले इसी को इस्तेमाल कीजिए, आपकी खांसी चुटकियों में गायब हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको हमारी रेमेडी कैसी लगी, हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए। आप सबका हमारे चैनल में फिर से एक बार धन्यवाद करते हैं। बाय दोस्तों।